हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अभी और आप देख रहे हैं मुस्लिम भी यूट्यूब चैनल। खुश आमदीद करता हूँ आज के एक और इंटरेस्टिंग वीडियो में। तो आज एप्लीकेशन मैं आपके सामने लाया हूँ वो बहुत ही फनी एप्लीकेशन है, अगर आप उसको यूज़ करेंगे तो आप जरूर स्माइल करेंगे। तो चलिए इस छोटी सी वीडियो को शुरू करते हैं एक छोटे से इंट्रो के बाद। चलिए दोस्तों, मैं अब आपको इस ऐप के बारे में बता देता हूँ। ये बहुत ही फनी ऐप है, इसका नाम है अगली फेस। जब आप इसको ओपन करेंगे, अलाउ करेंगे, तो आप कोई भी पिक्चर सेलेक्ट करें और इसको ओपन कर लें। ओपन करने के बाद आपके सामने पिक्चर ऐसे शो होगी और ऐप का इंटरफेस कुछ ऐसा आ जाएगा। तो यहाँ से आप इसको बहुत ही फनी क्रिएट कर सकते हैं। आप अपने कज़न की, फ्रेंड की या किसी की भी फ़ोटो लेकर उसको ऐसे फ़नी बना सकते हैं और फ़नी बनाकर आप कहीं पर भी सोशल मीडिया पर ये शेयर कर सकते हैं। तो ये बहुत फ़नी ऐप है, आप देख रहे हैं कि कैसे मैं अपने फेस को ख़राब कर रहा हूँ, अच्छा कर रहा हूँ या जो भी कर रहा हूँ, आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक इस फेस को बना सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ मेरी ये छोटी सी वीडियो आपको ज़रूर अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर एंड कमेंट ज़रूर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा और सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कीजिएगा। इससे ये होगा कि मेरी न्यू लेटेस्ट अपडेट वीडियोज़ आपको मिलती रहेंगी। जब आप पिक बना लेंगे तो नीचे डाउनलोड का बटन आपको नज़र आ रहा है, आपने इस पर क्लिक करना है और ये ऑटोमेटिकली गैलरी में सेव हो जाएगी। तो चलिए अब मैं आपको बता देता हूँ कि आपने ये ऐप इंस्टॉल कैसे करना है। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा और मैं आपको प्ले स्टोर से भी डाउनलोड करने का तरीका बता देता हूँ। सबसे पहले आपने प्ले स्टोर ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपने यहाँ पर लिखना है अगली फेस। अगली फेस लिखेंगे तो आपके सामने ये एप्लीकेशन आ जाएगी। आपने सिंपली इसको इंस्टॉल करना है और इंस्टॉल करने के बाद ओपन करके आप किसी का भी फेस बिगाड़ सकते हैं। वीडियो कैसी लगी कमेंट में कमेंट जरूर करना और अगर अच्छी लगी तो लाइक दबा के कम्युनिकेट करना और दूसरों की भी केयर करो, इस वीडियो को शेयर करो एंड सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कीजिएगा। ऐसे ये होगा कि मेरी न्यू लेटेस्ट अपडेट वीडियोस आपको मिलती रहेंगी।